तो दोस्तों मैं आज आपको अपनी टाइपिंग की स्पीड और एक्यूरेसी दिखाता हूँ। देखिए मैंने कैसे अपनी एक्यूरेसी बढ़ाई थी सर। तो देखिए मैंने टोटल 42 टेस्ट दिए हैं, जिसमें मेरी एवरेज एक्यूरेसी है 99.03 और मेरी एवरेज नेट स्पीड है 43.22 वर्ड पर मिनट। बेस्ट स्पीड है 48 और बेस्ट नेट स्पीड है 47.71। तो देखते हैं और मैंने कितने टेस्ट दिए हैं जिनकी एक्यूरेसी और स्पीड। तो मैंने आज ही 2 टेस्ट दिए हैं, एक 43वां और 44वां। ये देखिए डेट, ये मेरी एक में स्पीड आई थी 42 और एक में 44 और एक्यूरेसी एक में 99.07, 98.13। और देखते हैं, तो ये देखिए आपको मैं बड़े से दिखाता हूँ थोड़ा। ये देखिए मैं रोज़ 2 टेस्ट देता हूँ मिनिमम। तो आप भी कम से कम अगर प्रैक्टिस बनानी है तो 2 तो टेस्ट रोज़ ही दो। और किसी को भी अगर जानकारी चाहिए कि आपने एक्यूरेसी कैसे बढ़ाई है तो कमेंट में ज़रूर बताना, तो मैं आपको सॉल्यूशन बता दूंगा। ये देखिए मैंने 42 के आसपास टेस्ट दे दिए हैं ज़्यादातर, मुझे जहाँ तक लगता है। तो सारे मैंने पेपर टू स्क्रीन ही दिए हैं, क्योंकि DSS भी पेपर टू स्क्रीन ही करवाता है। और एक बार मैंने JJA का भी दिया था, तो उसमें भी वैसा ही हुआ था और मॉडरेट लेवल का आया था। तो जहाँ तक हो मॉडरेट लेवल के ज़्यादा करो। और बहुत अच्छी नौकरी है ये DSS भी, LDC 10 ग्रेड वाली। तो जिसके भी चांस बन रहे हैं तो श्योर टाइपिंग की प्रैक्टिस करो। अब ये तो मुझे भी नहीं पता कि टाइपिंग की डेट कब आएगी, मैं भी इंतज़ार ही कर रहा हूँ। तो अपने पास में बस यही है कि इंतज़ार करें और टाइपिंग करें अच्छे से। तो ठीक है दोस्तों, अगर किसी भी जानकारी चाहिए आपको टाइपिंग से रिलेटेड अगर और कोई भी अदर, तो कमेंट में ज़रूर बताना। थैंक यू।